फैक्ट नंबर 1, पूरे विश्व में काले हंस केवल और केवल ऑस्ट्रेलिया देश में पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 2, साइंटिस्ट भी आज तक इस बात का पता नहीं लगा पाए कि डायनासोर्स का रंग कैसा था। फैक्ट नंबर 3, पेड़ उगाने में गिलहरियों का एक बहुत बड़ा योगदान होता है क्योंकि ये बीजों को आधा खाकर उन्हें जमीन में छुपाकर भूल जाती हैं। फैक्ट नंबर 4, तो दोस्तों क्या आप ये बात जानते हैं कि घोड़े आपस में बात करने के लिए अपने फेशियल एक्सप्रेशंस का यूज करते हैं। फैक्ट नंबर 5, गाय गाना सुनते वक्त बाकी समय की तुलना में ज्यादा दूध देती है। फैक्ट नंबर 6, बकरी को अगर उबले चावल खिला दिए जाएं तो वो मर भी सकती है।